हाय, आई एम गार्गी सिंह। मैं जो रोल कर रही हूँ उस कैरेक्टर का नाम है सुहानी। ये जो सुहानी का कैरेक्टर है ये एक डॉक्टर के ऊपर डिपेंड है। इसमें मोस्टली जो वुमेंस के ऊपर ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो वो कभी खुलकर सामने नहीं आती हैं। हर किसी के लाइफ में होता है बट हर कोई छुपा कर रखता है, कोई सामने नहीं लाना चाहता, कोई इससे फाइट कर लेता है तो कोई नहीं कर पाता है। तो हम इस स्टोरी के थ्रू उन्हें एक प्रेरणा देना चाहते हैं कि अगर वो अपने लाइफ में कहीं पे भी प्रॉब्लम में फंसते हैं तो वह आगे बढ़ें इससे। ये शो ज़रूरी था क्योंकि इस शो को बच्चे से लेके बड़े चाहे ओल्ड एज सब देख सकते हैं और इसमें हर एक स्टोरी में एक मॉरल थॉट है जो शायद समाज में या किसी भी जाति धर्म को इससे कोई भी बुरा नहीं इम्फेक्ट पड़ेगा। सब परफेक्ट ही है इसमें। ये उन लोगों के लिए बहुत ही ज़रूरी है जिनके लाइफ में ये ऐसी घटनाएं होती रहती हैं। कुछ इससे डिप्रेशन में चली जाती हैं तो कुछ ही फाइट कर पाती हैं। अक्सर 100% में से 98% एकदम डिप्रेशन में जाती हैं और 2% ही ऐसी होती हैं जो ऊपर उठती हैं, फाइट करती हैं, अपनी स्टोरी को सबके सामने लाती हैं। तो हम ये स्टोरी दिखाना चाहते हैं कि जो भी इसमें डिप्रेशन में ना जाए, जो भी आपके साथ होता है, वुमेंस के साथ जो भी समाज में होता है, वो खुल कर आए बाहर। जब तक वो बाहर नहीं आएंगे तब तक वो अपनी ज़िंदगी जी नहीं पाएंगे और ज़िंदगी जीना बहुत ज़रूरी है। जतिन सर ने जो ये शुरुआत की है ये बहुत ही अच्छी शुरुआत की है और इनके थॉट्स जितने भी इनके शो अभी तक यूट्यूब पे आए हैं सब मुझे बहुत ही पसंद आए हैं। मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है इनके साथ काम करके। वुमेंस के लिए जो इन्होंने एक कदम उठाया है वो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा, इसलिए मैंने ये शो करना पसंद किया है। इट्स अमेजिंग नेम, फैंटेसी। हाँ, गुड बेटर एंड बेस्ट। पहले तो बता दूँ, जतिन मेरा बहुत अच्छा फ्रेंड है और इसकी हर एक स्टोरी में कुछ ना कुछ मैसेज होता है। तो मुझे भी लगा कि नहीं, मुझे भी करना चाहिए। नहीं, डेफिनेटली करेगा क्योंकि वेब सीरीज़ मतलब हर कोई यही सोचता है कि हॉट एंड सेक्सी, बस वही बोल्ड कॉन्सेप्ट रहता है। जतिन का कॉन्सेप्ट काफ़ी यूनिक है और हर एक उसमें मैसेज होता है तो चलेगा, बहुत बड़ी बात है। और मैं कहूँगी हर एक लेडीज़ को अपने मन में जो भी है वो बाहर लाना चाहिए, अपने अंदर दबा के नहीं रखना चाहिए। सच कहूँ तो मेरी लाइफ में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन जब मैं ये करती हूँ तो मैं उन लेडीज़ों के बारे में सोचती हूँ कि अगर सच में जिसकी लाइफ में ये सारी प्रॉब्लम है तो उन्हें समाज के सामने ऐसे आगे आना चाहिए, अपना जो भी प्रॉब्लम है वो बतानी चाहिए तो उसका हल निकलेगा। और मुझे ऐसा लगता है हमारे ये एपिसोड देखने के बाद काफ़ी लेडीज़ों को लगा कि नहीं, हमें भी करना चाहिए, ऐसे अंदर दबा के नहीं रखना चाहिए। हाँ, वो मैं बोलना चाहूँगी कि नहीं, हर एक को कोई बोल्ड कॉन्सेप्ट बनाएगा तो वो कम होना चाहिए कि बच्चे पूरा दिन मोबाइल में रहते हैं, क्या दिखते हैं क्या नहीं, तो ये सब भी वही चलता रहता है। तो जितना हो सके मैं सोच रही हूँ ये सब कम दिखाया जाए। और जतिन जिस हिसाब से शो बना रहे चला कर रहे हैं उस हिसाब के अच्छे शो आने चाहिए। नहीं, मैसेज है, लेडीज़ों के ऊपर है और मैसेज है, तो मुझे ये शो काफ़ी पसंद आया आगे और काफ़ी लेडीज़ों को भी देख के प्रेरणा मिलती होगी। और सिर्फ मैं 3 बार बोलूँगी, जातीना। इस कैरेक्टर का नाम लीना है और इस शो का नाम फैंटेसी फ्राइज शो का नाम है और ये मैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ। और दूसरी बात तो ये जो हम देखते हैं वेब सीरीज़ देखते हैं तो हर किसी का अलग अलग माइंड होता है, तो बच्चे से लेके बड़े भी देखते हैं तो हर किसी का अलग माइंड होता है। बट इसमें हम अच्छा दिखाना चाहते हैं पर हर किसी का अलग माइंड से कोई अलग चीज़ माइंड में लेता है। जो लाया है मतलब वो बहुत अच्छा शो है तो आप ज़रूर देखिए। इसमें क्लियर है कि इसमें क्लीन है, सब जो है वो हर किसी के लाइफ में होता है तो कोई बताना नहीं चाहता है बट ये बात बताना चाहिए। और कोई एक्शन लेता है जिसके
लाइफ में जो भी होता है, कोई एक्शन लेता है, कोई नहीं लेता है। ये सब तो मेरे लाइफ में तो ऐसा कुछ नहीं है, पर हर किसी के इतनी हमारी बड़ी दुनिया है, किसी के लाइफ में कुछ ना कुछ होता है, तो हर कोई नहीं बताना चाहता है। तो ये बहुत अच्छी बात है कि तुम बताओ, एक दूसरे को शेयर करो कि क्या है। तो इस शो में है जितिन जी ने जो लाया है कि हर किसी के लाइफ में जो होता है, ये जो शो है ये साफ क्लीन है। और ये हम लोग को एक मौका मिल रहा है ये शो में कि हम दुनिया तक पहुंचा सके कि हमारे साथ जो भी है फीलिंग्स हुए वो हर किसी को शेयर करने का एक मौका मिला है। और ये शो है बहुत क्लीन, साफ क्लीन है। इस शो में ये शो तो एक तो जो स्टोरीज़ है एक हर किसी के साथ होता है, और ये साफ सुथरा क्लीन शो है जो एक दूसरे के साथ मतलब हर किसी को संदेश पहुंचा रहा है। तो ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे लाइफ में जो होता है तो हम लोग को बताना चाहिए। मेरा रियल नेम काजोल है और मैं कैरोल का कैरेक्टर प्ले कर रही हूँ इस वीडियो में। शो के थ्रू हम लोग लोगों को ये बताना चाहते हैं कि प्रॉब्लम्स के साथ फाइट्स कर सकते हैं, हम लोग को कॉम्प्रोमाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे हम लोग समझौता कर लेते हैं हर चीज़ों के साथ में, वो करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम लोग हर एक चीज़ से फ़ाइट कर सकते हैं। वैसे तो मैं ज़्यादा वेब सीरीज़ नहीं देखती हूँ, बट मुझे ये वेब सीरीज़ बहुत अलग लगी, अलग हट के, मतलब इसकी कॉन्सेप्ट बहुत अलग है। जतिन सर ने जो कॉन्सेप्ट्स लाए हैं उसमें लोगों को बहुत बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। और जतिन सर ने जो भी अलग अलग स्टोरीज़ लाई है, सब एक स्टोरी से हर एक अलग अलग चीज़ें सीखने को मिलती है। अगर हम लोग ये वेब सीरीज़ देखते हैं तो हम लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है इससे। और ऐसा नहीं है कि हर एक वेब सीरीज़ बोल्ड और वो बोल्ड हो सकते तो ये हम लोग देख सकते हैं। इस वेब सीरीज़ में कुछ अलग ही भी है जो हम लोग बहुत इंटरटेनमेंट भी है, बहुत इंटरेस्टिंग भी है, जो हम लोग भी इंजॉय कर सकते हैं, सीख भी सकते हैं। फैंटेसी फ्राइज़ में मेरा कैरेक्टर पारुल का है और मेरा नाम जानवी है। फैंटेसी फ्राइज़ के मैंने सारे वीडियोस देखे, मुझे बहुत अच्छे लगे। और सबसे बेसिक जो बात है फैंटेसी फ्राइज़ की वो ये है कि मैंने बहुत सारे वेब सीरीज़ देखे, बहुत बोल्ड होते हैं और मतलब फैमिली के साथ नहीं देख सकते हैं और बहुत प्रॉब्लम, मतलब कुछ अगर हम किसी के सामने वेब सीरीज़ की नाम लेते हैं तो उनके मन में सबसे पहले आता है कि वेब सीरीज़ का मतलब ये बोल्ड और गंदे सीन, मतलब बहुत कुछ आता है। उसको छोटे शब्दों में एक्सप्लेन नहीं कर सकते। अगर मैं किसी को बोलूँ कि मैं वेब सीरीज़ कर रही हूँ तो वो अपने माइंड में यही सेट करते हैं कि किस तरीके का हमारा सीन होगा। तो फैंटेसी फ्राइज़ में सबसे अच्छी बात ये मुझे लगी कि वो बहुत ही हट के कॉन्सेप्ट है। उसमें मतलब लेडीज़ लोगों को मोटिवेट करने जैसी बातें हैं, तो मुझे अच्छा लगा। हाँ, मुश्किल तो होता है। जतिन सर मेरे बहुत अच्छे फ्रेंड हैं, उनसे मुझे काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला है। उन्होंने मुझे बताया था जब वो ये कॉन्सेप्ट लेके आने वाले थे, डिस्कस किया था, मैंने बोला बहुत अच्छा है और ये बहुत आगे तक जाएगा क्योंकि इसका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है। लेडीज़ लोग जो अपनी बातें नहीं बोल पाती, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती है जो लोग सोचते हैं कि अगर हम किसी के सामने बोलेंगे तो पता नहीं लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे, क्या नहीं सोचेंगे। तो उस चीज़ के लिए बहुत हम इस सीरीज़ के थ्रू बहुत कुछ लोगों तक पहुंचा सकते हैं। जतिन सर ने बहुत अच्छा प्रयास किया है और मैंने मेरी फैमिलीज़ में भी वीडियो शेयर की, उन लोगों को बहुत पसंद आया। मैंने उनको पूछा तो उन्होंने बोला हाँ बिल्कुल करना चाहिए। फैंटेसी फ्राइज़ बहुत क्लीन शो है और बहुत अच्छा है। लेडीज़ लोगों को मोटिवेट करने के लिए है और हम खुल के अपनी फीलिंग्स लोगों से शेयर करें, ये सबसे ज़्यादा यही इस चीज़ पे फोकस किया गया है फैंटेसी फ्राइज़ में। Hi, my name is Yasmin Sheikh, and the character that I'm playing in Fantasy Fries right now is Garima. Earlier, the one that I played was for Asma. I think it's a great concept Jitin has started with. He's taken an initiative to go ahead and bring something up related to women. So it's really a great opportunity for me to be a part of his web series, and the Asma that I played earlier, that was a great concept. I think the story was completely different. I think I've seen all his stories that he's posted on his web series and all are great. I mean, every story has got a different concept, has got a different message that he needs to deliver, and I think it's really required in today's world.
Yeah, I mean, the feeling was really different, I would say. I mean, definitely I was very nervous when I started off with the first that I did with him. But when slowly I understood the concept, it really inspired me to do it. And Jitin has been a great friend, so definitely working with him is just like he makes everyone comfortable. Even if you don't understand anything, I think he really makes sure he pushes you further to go ahead and give it your best. So yeah, I completely agreed. I mean, if you see in today's world, everything, I think mostly everything is bold, sexy, and there's a different concept, but the concept is very monotonous. It's the same, and I think the viewers and all, they all like to see that as well. However, the thing that Jitin has done right now, it is definitely different than what has been going on right now in the world, but I think it is going to bring a great change in the society, because right now the kind of messages that he's been delivering, yes, he just started off with it, but I think it's going to go long, and the kind of work that he's putting in and the kind of scripts that he's coming up with, his ideas, I think, are really great. It's top of the mark, so I think this is going to make a big difference in the industry. Yes, I think right now, as he has started up with this web chat show on YouTube, he's got his channel. The channel name is G3 Rocks. So I think in future, once he's got really great scripts right now that he's gonna put on the channel, but I think after that he should go take one step further and go ahead and try making some a web series kind of a thing, or probably, let's say, a small a movie on a particular script that he thinks is really great. I think all are great, but yes, on something that will catch the viewers, and I think he should take a step further, because this is gonna definitely get him there on the mark. It is really important, and I think especially for women in today's world, it is really important to be to take a stand for yourself. To have your own opinion. You need to be really bold. At the same time, you need to be really careful with everything that you do in today's world. In today's world, I mean, I have a lot of friends, who might have gone through a lot of things that, Jitin has portrayed in their stories, but not all of them will voice out to everything. Not all of them would like to go ahead and be open in the world or open in the society and tell what's going on with them. So I think they should definitely, as a woman, because even I am a woman, I would definitely appreciate, or would tell all the women in the world to go ahead, take a stand for themselves, have your own opinions, and I think there you go. Nobody can stop you then. Honestly, right now I really don't have words to describe how Fantasy Fries is going. It's really great, but if I really have to say a few things about it, I think Jitin is the first thing which Fantasy Fries would need and definitely have it. And after that, it's a great concept on women, so I think it's really fantastic. हमारा नाम शीतल है और मैंने फैंटेसी फ्राइज़ के जितने भी वेब सीरीज़ के जितने भी पार्ट्स देखे हैं, इन सबों से मैं बहुत प्रेरित हुई हूँ कि आजकल के ये जो महिलाएं हैं, अपनी जीवनी के जो भी उतार चढ़ाव है, इनकी ये जो प्रस्तुति इन्होंने करी है इसमें, ये जो है कोई छोटी मोटी बात नहीं है। ये प्रेरणादायी है समस्त महिलाओं के लिए, जो कि आज अनेकों क्षेत्रों में कार्यरत है। सो मैं अनेक धन्यवाद देना चाहूँगी जितेन जी को कि इन्होंने ये जो कॉन्सेप्ट जो है इस नई पीढ़ी के सामने जो लाया है, जिससे नई सीख मिल रही है हम सबों को, और एक ये प्रेरणादायी प्रयास है। इस प्रेरणादायी प्रयास से ये एक तरह की क्रांति ही कह सकते हैं हम। ये जीवन है, जीवन में अनेकों उतार चढ़ाव आते हैं, किंतु उनको बगैर छिपाए जो इस समाज के सामने ये घटनाओं को प्रस्तुत करना, इसका भी एक अपना एक रंग है और एक तौर है। उसके लिए इस पर्दे पे आना, अपनी प्रस्तुति करना और हमारे जीवन का प्रत्यक्ष प्रदर्शन लोगों के सामने प्रस्तुत करना, ये जो है हम उन सभी आदरणीय महिलाओं को अनेक अनेक धन्यवाद देते हैं, जिन्होंने इस संघर्षमय जीवन में अपने आप को कहीं डगमगाने नहीं दिया। अपनी गरिमा संभाले हुए उन्होंने अपना जीवन सफल बनाया। किसी समय पे उन्हें अनेकों कष्टों का सामना करना पड़ा, अनेक कठिनाई से, जैसे कि हमारा ये जो समाज है पुरुष प्रधान समाज है,
महिलाओं को अपने चरित्र से लेके अपनी गरिमा तक का ख्याल रखना, एक महिलाओं पे ये बहुत जिम्मेदारी हमारे समाज ने दी रखी है। किंतु यह जो सम्माननीय महिलाएं हैं जिनके जीवन में ये जो भी उतार चढ़ाव आए, उन्होंने बखूबी अपने जो किरदार थे वो निभाए, एक माता का, एक पुत्री का, एक पत्नी का, और वो संघर्षमयी जीवन जीते हुए अपने आप को एक सफल महिला, एक सफल स्त्री प्रस्तुत किया। सो इस पूरी जो जितेंद्र जी की ये जो प्रस्तुति है, इसमें महिलाओं को बहुत सुंदर तरीके से वर्णन किया गया है। अभी ये डिजिटलाइजेशन, प्राइवेटलाइजेशन एंड मॉडर्नाइजेशन, इस समय का ये युग है, तो महिलाएं प्रगत हो चुकी है। तो प्रगत महिलाएं, ग्रामीण समाज की महिलाएं और छोटे शहरों की महिलाएं तथा मेट्रो सिटीज़ की महिलाएं, इन सबों के जो है जो चैलेंजेस जो हम कहेंगे अलग है, लेकिन हर एक महिला अपने समय पे और अपने क्षेत्र में बहुत ही बढ़िया योगदान दे रही है। ये मेरा कहना रहेगा।